उधमपुर का मौसम बहुत ही सुहावना है। सुबह सुबह बारिश हुई है जिसकी वजह से एक बढ़िया सी ठंडक है। खूबसूरत पहाड़ नज़र आ रहे हैं। पोल्यूशन बिल्कुल भी नहीं है। मौसम एकदम साफ़ है। अब बारिश नहीं हो रही है। एकदम सुहावने मौसम में सभी भक्त यात्रा करने के लिए उत्साहित हैं और अपनी अपनी बसों में बैठ रहे हैं। जय भोले जी की। सभी यात्री जल्द से जल्द अपनी अपनी बसों में आके बैठ जाएं, क्योंकि अब बसें यहाँ से चलने के लिए तैयार हैं। कुछ ही समय में हम कैप्टन तुषार महाजन रेलवे स्टेशन उधमपुर से रवाना होंगे। आगे किसी भंडारे में बाबा जी का प्रसाद ग्रहण करेंगे और फिर वहाँ से आगे की यात्रा संपन्न करेंगे। जैसे जैसे यात्रा में हम आगे बढ़ते रहेंगे, आपको इसके बारे में जानकारी देते रहेंगे। जय भोले जी की। ओम नमः शिवाय।